दोस्तों, ये देखिए गिलोय है। इसका जो है मैं आज काढ़ा बनाऊंगा। इसको छोटे छोटे टुकड़े कर करके मैं इसको कूट लूँगा। देखिए दोस्तों, गिलोय को मैंने जो है छोटे छोटे टुकड़े में काट करके इसको कूट लिया है। देखिए दोस्तों, ये पानी गर्म हो चुका है। दोस्तों देखिए, मैं इसमें डाल दे रहा हूँ। काढ़ा हमारा जो है तैयार हो जाएगा। दोस्तों देखिए, काढ़ा ये पक रहा है। मैं इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी आपको दे रहा हूँ, जिसका मैंने प्रयोग किया, जो सेवन किया, लाभ लिया, वही बात बताऊंगा जो मुझे जानकारी है। दोस्तों, इस काढ़े से प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। मैंने कोरोना काल में इसका उपयोग भरपूर किया दोस्तों, और कभी भी मुझे जो है खांसी, जुकाम, सर्दी, खराश की शिकायत नहीं हुई। दोस्तों, मैं यही जानता हूँ कि ये जड़ी बूटी बहुत ही कारगर है। इसका मैं कभी भी जो है हमेशा मैंने इसका ताज़ा सेवन किया है। ताज़ा ला करके, काट करके, बना करके मैं इसका काढ़ा बना करके पीता हूँ दोस्तों, और मुझे काफ़ी फ़ायदा है। दोस्तों, काढ़ा जो है तैयार हो रहा है। देखिए पक रहा है। हाँ दोस्तों, मैं एक बात शेयर करना चाहता हूँ कि ये काढ़ा अगर ताज़ा मिलता है, गिलोय ताज़ी मिलती है, तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं मिलती है तो आप जो है पंसारी की दुकान से इसे ख़रीद लें। ये काढ़ा जो है पंसारी की दुकान पे इसका जो है मिल जाता है गिलोय। दोस्तों, ये काढ़ा छान लिया है मैंने, तैयार हो चुका है। देखिए दोस्तों, इस काढ़े का प्रयोग करने से सर्दी, जुकाम, खांसी कभी भी आपको नहीं होगी। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।